सबसे पहले आप अपना यूट्यूब चैनल खोलिए और वहाँ पे आप सर्च करिए PUBG रिंगटोन 2020। सपोज़ करिए इस रिंगटोन को डाउनलोड करना है, जैसे ऊपर से सेकंड वाले को, तो इस पर आप क्लिक करिए। इसको क्लिक कर दिए, ठीक। अब शेयर वाले ऑप्शन पे जाइए, कॉपी को लिंक करिए। कॉपी हो गई लिंक, फिर डायरेक्ट काट के क्रोम में जाइए। क्रोम में आप सर्च करिए सेव नेट। सेव नेट पर क्लिक करिए। सेव नेट के फर्स्ट लिंक पे इस पर क्लिक करिए और जो कॉपी किए थे लिंक यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। इसको डाउनलोड करना है तो इसमें इसको MP4 720 को रिड्यूस कर लिए अपने हिसाब से, 360 पे लगा दे रहे हैं अड्डा। और जो यहाँ पे 3 आइकन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करिए, डाउनलोड कर दीजिए। डाउनलोड कर लीजिए, ये जो कि डाउनलोड हो चुका है। अब अपने प्लेग्राउंड में, स्टेटस में कहीं भी लगा सकते हैं। इसको ओपन करेंगे तो ये चलेगा। हम इसलिए नहीं